ਰਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਨਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਿਆ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਨਾ ਖਾਹਿਸ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਕਿ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹ ਮੈਯਤ ਦਾ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ। ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤਹਿਕੀਕ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹਨੇ ਜੁਮਾ ਪੜਿਆ, ਖੁਤਬੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਜੁਮਾ ਖੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੂਸਰੀ ਰਕਤ ਦੇ ਜਦੋਂ ਦੂਸਰੇ ਸਜਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਰੂਹ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਕਰਦਾ ਕੀ ਸੀ? ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਕੀ ਓਏ ਨਾਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਵਜ਼ਾਰਤ ਜੇ ਵਜ਼ਾਰਤ। ਆਪ ਜਾ ਬਦਬਖਤਾ ਕੁਰਾਨ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਭੁਲਾ ਬੈਠੇ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਟਕਿਆਂ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਲਾਨਤ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਤੇਰੇ ਜਿੰਨਾ ਬਦਬਖਤ ਕਿਹੜਾ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਦਿੱਤਾ ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਛਿਲੜਾਂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਭੁਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਟੀਚਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਕਾਲਜਸ ਔਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਔਰ ਸਕੂਲਸ ਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਆਪਣੀ ਪੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਥ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਬਾਇਓਲੋਜੀ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਸਭ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਸੋਚੋ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜੇ। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حضرات ذی وقار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا صحیح فرمان سنن ابی داؤد اندر ਕਿ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਨਫਲੀ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਔਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਨੀਂਦ ਔਰ ਬਿਸਤਰ ਛੋੜ ਕੇ ਖਿਆਮੋ ਲੈਲ ਤਹੱਜੁਦ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਔਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕਾ ਅੰਦਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਪੂਰੇ ਇਹਤਮਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕਾ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਕਾਬਲ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੀਏ, ਰਸੂਲ ਰਹਿਮਤ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਸਵਾਬ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਾ ਤਾਲਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਨਫਲੀ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ ਤਹੱਜੁਦ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਾ ਤਾਲਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਦੇ ਬਦਲੇ ਅਵਲ ਵਕਤ 'ਤੇ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕਾ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਹੀ ਹੈ ਸੁਨਨ ਅਰਬਾ ਜਵਾਮੇ ਮਸਾਨੀਦ ਜਿਤਨੀਆਂ ਅਹਾਦੀਸ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਨੇ ਮੁਤਾਲਾ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੇ ਇਲਮ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵਾਲੀ ਅਜਰੋ ਸਵਾਬ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਰਵਾਇਤ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਗੌਰ ਕਰੋ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਦਮ ਦੇ ਬਦਲੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਨਫਲੀ ਰੋਜ਼ੇ ਔਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤਹੱਜੁਰ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸਵਾਬ ਦੁਆ ਮੈਂ ਕਰਨਾ। ਆਵਾਜ਼ ਬੇਟਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹਲਕੀ ਕਰ। ਦੁਆ ਮੈਂ ਕਰਨਾ, ਜ਼ਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਆਮੀਨ ਕਹਿਣਾ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਅਜਰ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਕਮੋ ਬੇਸ਼ 25 ਸਾਲਾ ਦੌਰਾ ਖਿਤਾਬਤ ਦੇ ਮੌਜੂਆਤ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਮੌਜੂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਸ਼ੇ ਖਿਦਮਤ ਕਰਾਂ। ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਆਗਾਜ਼ ਅੰਦਰ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਸੀਆਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਲਵੇ, ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਉਹਦਾ ਖਾਤਿਮਾ ਈਮਾਨ 'ਤੇ ਫਰਮਾਣਗੇ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਚਾਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਅਗਰ ਮੌਤ ਵੇਲੇ ਅਗਰ ਇਹ ਚਾਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਇਸ ਬਾਤ ਦੀ ਦਲੀਲ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੌਤ ਵੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ।
तीन और चार आखिर ते मैं तीन ऐसियां बुराइयां बयान करांगा। भाई तवज्जो मेरे वल, मुड़ मुड़ के वेखोगे कुछ नहीं मिलेगा। अगर तुसी पांच साल सात साल मदरसे अंदर ला के नहीं ना पढ़िया, बिल्कुल इनू क्लास समझिया करो, एक सबक समझिया करो। इंशाल्लाह मैं कोशिश करांगा कि पांच सात साल जड़ा दीनी तलीमी तरबियती कोर्स है ना, उहदा कुछ खुलासा अज दे खुतबाए जुमतुल मुबारक अंदर हो जाए। आगाज़ अंदर तीन ऐसे आमाल जड़े हुसने खात्मा का सबब बनते हैं, उस तो बाद चार ऐसिया निशानियाँ अगर वो किसी अंदर मौत वेले पाइया जान तो इस बात की दलील है कि इहदे ते अल्लाह राजी है और जन्नत का मेहमान है। और आखिर ते मैं तीन खतरनाक बुराइयाँ जड़ियाँ हर दूसरे तीसरे मुसलमान च अल्लाह मुआफ़ करे पाइया जा रही ने, उन्हों का भी जिक्र कर देंगा ताकि कोई नेरे च ना रवे। जड़े इन्ने खतरनाक गुनाह ने, अगर कोई वह करदा दुनिया तो टुर गया, वह खात्मा बुराई तो हो जाएगा और अल्लाह पाक वो नाराज हो के उन्हें जहन्नम का बालन बना देंगे। सत ते तीन फिर बोलो। उस तो बाद इंशाल्लाह मैं पांच अजकार पांच दुआवां तुहाडे सामने बयान कर दांगा। मेरे अल वेखियो, सईदियां च पढ़िया करो, ख़यामो लैल च पढ़िया करो, इन्हां चो दो दुआवां इन्हां दे तामुन दे नाल, इन्हां दे पढ़न दे नाल जिथे अल्लाह ताला तुहानू दुनिया की खैरो बरकत देगा, उथे अल्लाह तबारक व ताला मौत वेले फरिश्तियां दी सलामी दे के तुहानू अपनी जन्नत दा मेहमान बना देंगे। हुण मिंट बिल्कुल रह गए ने, ज़्यादा तो ज़्यादा खमसा वसला सून औ अरबाउन यानी पैंतीस चालीस मिनट अंदर इनियां बातां मैं अल्लाह की तौफीक नाल करनियां ने। जे तुसी मुड़ मुड़ के वेखोगे तुहाडा मुड़ मुड़ के देखना मेरे लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ का बायस होएगा, और अगर ऐसे तरह हमातन गोश हो के बैठोगे तो मैं खुतबे अंदर भी दुआ जारी रखांगा, आगाज़ अंदर भी दुआ करना। बड़ा अहम चैप्टर, बड़ा अहम सबक और बड़ा भुलिया होया सबक अज दे खुतबे च मैं याद करवाना है। शुरू च भी मैं दुआ कर देना, दर्जनों मैसेज मेरे व्हाट्सएप अंदर भी मौजूद ने, बेटियाँ मावं भैणा ने भी दुआ लिखी है, थोड़े जैसे प्यारियां ने भी ड्यूटी लाई है। ज़रा बड़ी मुहब्बत ना धीमी आवाज़ ना, जो मैं कहा ना सारे आमीन कहो, यदा मन ये नहीं होंगे कि चंद बच्चे चीख चला के आमीन कहो बाकी खामोश रहो। माशाल्लाह ता हद निगाह तशरीफ फरमाओ। खवातीन की भी एक कसीर तादाद माशाल्लाह गैलरी से मौजूद है, बड़े धीमे आवाज़ नाल और बड़े दर्द दिल नाल इंशाल्लाह आमीन का सिलसिला जारी रखियो। मैं अल्लाह दे हुजूर दुआ करना, अल्लाह पाक मेरे बड़े ही प्यारे कदरदान चाचू जान उस्ताद मोहतरम हज़रत असरी साहब हाफिज़हुल्लाह साल बाद तुहाडे नाल मुलाकात का एक बहाना बना देंदे ने। अल्लाह पाक सानू इस तरह काबातुल्लाह दे सामने जुमे नसीब कर दे। कबूलीयत की घड़ी है, खामोश ना रहा करो, तुहाडी आमीन दा अल्लाह इंशाल्लाह बड़ा मुल पाएगा। अल्लाह पाक सानू अपनी रहमत दे नाल इस तरह नबी अलैहिस्सलाम दे सोहने शहर दी सोहनी मस्जिद मस्जिद नबी दे जुमे नसीब फरमा दे। अल्लाह इन्हां चो जिन्हां दे अबाओ अजदाद फौत हो गए ने अल्लाह जन्नतां च आला मुकाम अता फरमा दे। अल्लाह जिन्हां दे प्यारे बीमार ने अल्लाह अपनी रहमत दे नाल शिफा अता फरमा दे। एक और दुआ करो, थकिया ना करो, आमीन कहिंदे साढ़े जलसियां दे मामले खुतबियां दे मामले बड़े वाह वहीए वाले हो गए ने, जिवें कोई मौज मेला नहीं हुंदा, यानी जिहड़े करन वाले काम ने वह असी भुल गए हाँ। संजीदगी सच्चे दिलों आमीन कहना तवज्जो ना बैठना, यानी मैं देखिया बसा औकात खतीब तकरीर कर रहा हुंदा है उहनू जिवें मरासियां नूं नहीं दात दई दी। अल्लाह दी पनाह मंगो मेरा बेटा, इस मिंबर नूं पाक करो, इस मस्जिद नूं पाक करो, इत्थे शर्मिंदगी दे नाल बैठो, इंज बैठिया करो अल्लाह नूं बहना ही पसंद आ जाए। अल्लाह कवे जा बंदिया मैं तेरे गुनाहां नूं नेकियां अंदर तब्दील फरमा दिता है। एक दिलों अगे दुआ कर दियो, अल्लाह जिन्ना को पुत्र नहीं नेक पुत्र अता फरमा दे, जिन्हां दियां बेटियां भैणां जवान ने अल्लाह इज्जत वाले रिश्ते मुहैया फरमा दे।
एक दो बंदे ना बड़ी इज्जत करके कह रहे हैं शेख साहब मेरे पुत्रां लई जरूर दुआ करे जे, मेरे पुत्रां लई जरूर दुआ करे जे, हाफज बन जान, हाफज बन जान, सीने ठंड पाओ हाँ सारे। अल्लाह साढ़े सारिया के बच्चिया आलमे कुरान बना दे, अल्लाह साढ़े सारिया के बच्चिया हाफजे कुरान बना दे। तो जो अज मैं मौजू शुरू कर लगा, अल्लाह पाक साडा खात्मा ईमान ते करके सानू कल कियामत वाले दिन अपने अरश दा साया दे के जन्नत अंदर अपने नबी पाक दे कदमां च अल्लाह सानू जगह नसीब फरमा दे। लो जी इंशाअल्लाह रहमान तीन चीज़ां मैं ऐसियां बयान करनियां ने कि जिहड़ियां तुहाडे हुस्ने खात्मा यानी ईमान ते तुहाडे एंड दा बायस होणगियां। चार निशानियां बयान करनियां ने, फिर तीन खतरनाक गुनाह दसने ने दस, और आखिर ते पंज दुआवां दसनियां ने। टोटल इंशाअल्लाह किन्नियां चीज़ां हो गईयां, 15। हुण पहले एक छोटी जी तमीद है, तमीद सुनो, फिर उस तो बाद इंशाअल्लाह इन्हां बातों का मैं तज़किरा करना अगर मुमकिन होए ते। इंशाअल्लाह मैनूं उम्मीद है कि इशा तक अब्दुल मन्नान रासिक चैनल पर यह खुतबा आ जाएगा। लिंक दोस्तों अगे शेयर करो, शायद किसी की सलाह का जरिया बन जाए। इन्हां चीज़ां नूं कापियां ते तहरीर करो। फिर मैं एक दुआ करना, अल्लाह पाक साड़ियाँ कमियाँ कुताइयाँ मुआफ़ फरमा के अल्लाह साडा खात्मा ईमान ते करके सानू जन्नतुल फिरदौस अंदर आला मुकाम अता फरमा। इंसान दियाँ खतरनाक गलतियाँ दे अंदरों एक खतरनाक तरीन गलती ए वे कि वह अपने मौत वाले लम्हात नूं भुल जाए। खतरनाक तरीन गलती ये वे कि बंदा चलदा फिरदा बहिंदा उठदा सौंदा खांदा पींदा मौत दियां घड़ियां जिच उन्हें गुजरना उन्हां नूं नज़रां दे सामने ना रखे। ऐ जिंदगी दी सब नालों बड़ी खतरनाक तरीन गलती भी जे और सब नालों ज़्यादा तबाहकुन गफलत भी जे, क्योंकि कोई नहीं जानता कि केड़ी घड़ी साह टुट जाना है। करी साहब है पिछले हफ्ते उर्दन दे अंदर एक बंदा 15 साल की जेल कट के आज़ाद होया। किन्ने साल दी? 15 साल जेल अंदर रहा है। कज़न बड़े खुश ने, यार बेली बड़े खुश ने, उन्हों हार शार पवा के जेलों लैके जो महल्ले च वड़े उन्होंने खुशी अंदर हवाई फायरिंग की। वह गलती दे नाल फायरिंग उन्हों लग गई, घर के अंदर कदम पाना भी नसीब नहीं होया। नौजवानों तवज्जो रखना, ओ कसेमो बे रब्बे आलमीन, ओए असी तसव्वुर भी नहीं जे कर सकदे किहड़े वेले पैगाम ठा करके आ वजणा जे। एही ते शै शैतान भुलांदा है। इन्नमल आमालो बिल खवातीम, एंड सोना होवे वरना सारी जिंदगी दी मेहनत बर्बाद होण दा खतरा जे। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सही बुखारी हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर दे कंधे ते हाथ रख के आख्या, कुन फि दुनिया का अन्ना का गरीब औ आविरो सबील। अब्दुल्लाह दुनिया ते दिल नहीं लाना, दुनिया ते परदेसी बन के रहना है ते इस तरह ही रहना है जिवें कि कोई रस्ता क्रॉस पिया करना है, रस्ता पार पिया करना है। वरना फरूकाबादियो यकीन करो किसी वेले बंदा रस्ता भी नहीं पार कर सकता तो वो उत्ते मौत का पैगाम आ जाता है। मिस्र दे एक बहुत बड़े शेख ने, इन्हां दा नाम है शेख मुहम्मद हसन मिसरी हफिज़हुल्लाह ताला, बहुत बड़े आलमे दीन। उन्होंने एक वाकया सुनाया, आंदे एक बच्चा ना, मैं काहिरा, ये मिस्र दा कैपिटल है काहिरा जिवें साडा इस्लामाबाद है, आंदे मेरे मिंबर दे करीब ना एक बच्चा खुतबा जुमा पढ़ता हुंदा सी, मैनूं वह बच्चा बड़ा प्यारा लगता सी। ला युजाविज़ुल आशिरा, कोई 10 साल तो ज़्यादा नहीं सी उहदी उम्र, 10 दे करीब करीब सी। ते अगले जुमे ना उहदा वालद कल्ला जुमा पढ़न आया ते मैं उहनूं पुछिया कि बेटा कित्थे वे, जदों मेरी गल गई फबका उहने रोना शुरू कर दिता। मैं कहा सुबहान अल्लाह माज़ा हदस, रोण क्यों डिया, की मसला होया? उहने कहा जी जिहड़ा मेरा बेटा जुमा पढ़दा हुंदा सी ना उह पिछले दिनां अंदर अल्लाह पाक नूं प्यारा हो गया। होया की है? वह कहण लगे जी असल अंदर गल ये शेख साहब, मैनू अपने बेटे की वफात का इन्ना गम नहीं,
ਉਹਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਅੱਛੀਆਂ ਸਨ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਖਰਚੀ ਮਿਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਕੇਸਟਾਂ ਲੈ ਕੇ, ਸੀਡੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਕਾਰਡ ਭਰਵਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਸੁਣੋ ਸੁਣੋ। ਖਰਚੀ ਮਿਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਗਰੀਬਾਂ 'ਚ ਮਿਠਾਈ ਤਕਸੀਮ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਖਰਚੀ ਮਿਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸੰਦੂਕ ਅੰਦਰ ਪੈਸੇ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ। 10.5 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੇਖ ਲਓ। ਅਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਰਮਜ਼ਾਨ ਉਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜੁਮਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਘਰ 'ਚ ਸ਼ੋਰ ਪਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਾ ਪਹਿਲੀ ਸਫ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਪਹਿਲੀ ਸਫ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਗੁਸਲ ਕੀਤਾ, ਸੋਹਣੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ, ਅਤਰ ਲਾਇਆ, ਖੁਸ਼ਬੂ ਲਾਈ, ਔਰ ਅਵਲ ਵਕਤ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਡੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਪਾਰਕਿੰਗ ਅੰਦਰ ਗੱਡੀ ਲਾਈ, ਸੜਕ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਮਸਜਿਦ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਦੂਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ ਤਰੀਨ ਕਾਰ ਆਈ, ਉਹਨੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਰਾਂ ਮਾਰਿਆ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਕੌਮੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਗਿਆ। 2-3 ਦਿਨ ਉਹ ਕੌਮੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਅੰਦਰ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਆਖਰ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਦੀ ਹਰਕਤ ਬੰਦ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਾਂ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਕੋਲ ਸਨ, ਇਹ ਜੇ ਹੁਸਨੇ ਖਾਤਮਾ, ਇਹ ਜੇ ਈਮਾਨ 'ਤੇ ਖਾਤਮਾ, ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਅਤੇ ਇੰਜ ਉਹਨੇ ਉਂਗਲੀ ਉਠਾਈ ਹੈ, ਉਧਰੋਂ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਧਰੋਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਰੱਦ ਮਿਰਾਰਨ ਵਮਾਤ। ਇੰਜ ਉਂਗਲੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਉੱਤੇ ਖੜੀ ਹੈ, ਅਤੇ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਨੰਨਾ ਮੁੰਨਾ ਬੱਚਾ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ, ਵਜ਼ੂ ਕੀਤਾ, ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪਾਰ ਹੋਈ, ਅਤੇ ਦੇਖ ਲਓ ਕੌਮੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਅੰਦਰ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਖੜੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲਾ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਰੱਬ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਰਾਹਗੀਰ ਹੈ, ਰਾਹ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਾ ਅਜਲ ਅੱਲਾਹ ਇਜ਼ਾ ਜਾ ਅਲਾ ਯੁਅਖਰ ਇਨਾ ਅਜਲ ਅੱਲਾਹ ਇਜ਼ਾ ਜਾ ਅਲਾ ਯੁਅਖਰ ਲਉ ਕੁੰਤੁਮ ਤਾਲਮੂ। ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਦਾ ਕੋਈ ਇਤਬਾਰ ਨਹੀਂ, ਸਦਾ ਲੱਗਣਾ ਐ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਸੌਦਾ ਨਕਦ ਮਿਲੇਗਾ ਉਧਾਰ ਨਹੀਂ। ਪੜੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਨਾ ਮਕਾਨ ਤੇਰਾ ਨਾ ਦੁਕਾਨ ਤੇਰੀ, ਰੈਸੀ ਰੋਬ ਤੇਰਾ ਨਾ ਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ, ਵਿੱਚ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਿਕਲੇ ਜਾਨ ਤੇਰੀ। ਪੜੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਓਏ ਭਾਈ ਪਾਣੀ ਪੀਵੀਂ, ਪੁਣ ਕੇ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜੀ, ਜ਼ਰਾ ਚੁਣ ਕੇ ਤੂੰ ਤੇ ਧੋਖਾ ਨਾ ਖਾਈ, ਸੁਣ ਕੇ ਤੂੰ ਪੜੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸੌਦੇ ਵਿੱਚ ਘਾਟਾ ਏ, ਸਾਡਾ ਮਾਲਕ ਬੜਾ ਹੀ ਡਾਡਾ ਏ, ਓ ਛੱਡ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲਾ ਆਟਾ ਏ। ਪੜੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਯਾ ਅਯੂਹ ਅੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਤਕੁੱਲਾਹ ਹੱਕਾ ਤੁਕਾਤਿਹੀ ਵਲਾ ਤਮੂਤੁਨਾ ਇਲਾ ਵਅੰਤੁਮ ਮੁਸਲਿਮੂਨ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰੂਕਾਬਾ ਦੀਓ ਖੱਬਿਓ ਸਜਿਓ ਨਾ ਲਿਓ, ਇਜ਼ਾ ਅਰਾਦ ਅੱਲਾਹੁ ਬਿਅਬਦਿਨ ਖੈਰਾ। ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਹਦੀਸਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਉਤਾਰ ਲੈ। ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਰੱਬ ਦੇ ਹਬੀਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਜ਼ਾ ਅਰਾਦ ਅੱਲਾਹੁ ਬਿਅਬਦਿਨ ਖੈਰਾ ਇਸਤਅਮਲਹੁ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਪਸੰਦ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਭਲਾਈ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਮੌਕਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ। ਸਿਹਾਬਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ, ਅੱਲਾਹ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਦਾ ਮੌਕਾ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਯੂ ਵਫੇ ਕਹੂ ਲੇ ਅਮਲ ਇਨ ਸਾਲੇ, ਯੂ ਵਫੇ ਕਹੂ ਲੇ ਅਮਲ ਇਨ ਸਾਲੇ। ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੋਈ ਅਦਾ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੌਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਫਿਰ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਰੂਹ ਨੂੰ ਕਬਜ਼ ਫਰਮਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ।
फरमाया अल्लाह पाक ने किया तो ही तौफीक अदा कर देंदा है। सुनो जिस बंदे दे अंदर है तीन चीज़ा ने अल्लाह उहदा खात्मा ईमान ते करदा है। सब नालों पहली गल ते जरा तवज्जो फरमाना, जिस बंदे दे अंदर ईमान है, जिस बंदे दे अंदर इखलास है, जिस बंदे दे अंदर सिदक है, सिदक दा माना सच्चा, रब ना सच्चा ते रब दे रसूल ना सच्चा, अंदरों कूड़ा नहीं झूठा नहीं, ईमान दा मन है चलता फिरदा बहिंदा उठदा। इहदे ते बदल दी तरह एक फिक्र छाई है कि मेरा रब मैनूं वेंदा है और मेरे अल्लाह ने मेरा हिसाबो किताब करना है। इखलास है, इहनूं खुशामद नहीं चाहीदी, इहनूं वड्डे छोटे ना नहीं चाहीदे, इह ते अपने रब वास्ते जिंदगी पिया बसर करदा है। फरमाया जिस बंदे दे अंदर खरा ईमान है, जिस बंदे दे अंदर इखलास है, जिस बंदे दे अंदर सिदक है, व शिद्दतुल मुहब्बा, जिस बंदे दे दिल अंदर इस्लाम ते मुसलमाना दी सच्ची मुहब्बत है, अल्लाह तबारक व ताला उनू नेक अमाल दी तौफीक अता करके ते अल्लाह उहदा खात्मा ईमान ते फरमा देंदे ने। लो मैं तुहाडे लई एक वाकिया जरा सुनन नसाई चो बयान करना चाहना, मोजम कबीर तबरानी चो बयान करना चाहना, मुसन्नफ अब्दुल रजाक चो बयान कर। ए वाकिया तुहानू मैं इसलिए सुनाना है, जरा तुसी अंदाजा करियो कि इखलास किहो जिहा है, ईमान किहो जिहा है, सिदक किहो जिहा है, ते शिद्दतुल मुहब्बा इस्लाम ते मुसलमाना नाल प्यार कैसा है, जरा इस वाकिया तो अंदाजा करना। मेरे और तुहाडे पीरो मुरशिद इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम मदीना पाक अंदर तशरीफ फरमाने, एक देहाती बंदा नबी अलैहिस्सलाम दे कोल आया, नबी अलैहिस्सलाम दा चेहरा मुबारक वेखिया, गुफ्तगू सुनी है, ते कलमा पढ़ के ते मुसलमान हो गया, कलमा पढ़ के ते नबी अलैहिस्सलाम दा हुबदार बन गया, ते फिर कहन लगा अल्लाह दे नबी कलमा ते पढ़ लिया, हुण वापस पिंड जाण नूं दिल नहीं करदा, हुण तुहानूं छड्ड के ते पिछे जाण नूं दिल नहीं करदा, अल्लाह दे नबी मेरी हिजरत है ते मैं तुहाडे कोल ही मदीने पाक अंदर रहना चाहना। नबी अलैहिस्सलाम नूं उहदी वफात ते उहदी मुहब्बत बड़ी पसंद आई है। आपने फरमाया सियाबा इस दरवेश का बड़ा ख्याल करिया जे, बड़ा वफादार ते बड़ा मुखलस ते बड़ा हुबदार जिहा बंदा, इहदा बड़ा लिहाज करिया जे। सियाबा इकराम ही उहनां नाल बड़ा प्यार करदे ने। नबी अलैहिस्सलाम ने एक जंग लड़ी है ते माल गनीमत आया है, ते रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने उहदा भी हिस्सा कढ़िया है, ते जिस कबीले दे ऊंठ ओ चराया करदे सन उन्हां नूं आखिया ए उहदा हिस्सा जिहड़ा उहनूं जाके दे दे आ जे, चुनाची ओह हिस्सा लै गए। जदों शाम नूं ऊंठ चरा के वापस आया, मैं सुनन अनसाई अंदर पड़िया, उन्होंने आखिया ऐ लै, जदों इंज हिस्सा देण लगे ते उहने अगों आखिया माजा हाजा ऐ की ए, कित्थों आया की ए, वेख लै किसे यूनीवर्सिटी दा फारग नहीं, कोई बहुत ज़्यादा पढ़िया लिखिया नहीं, लेकिन लैण तो पहले पुछदा मा हाजा ऐ की, तू भी जरा ना तहकीक कर लिया कर, ऐ हलालो हराम दी तमीज खत्म हो गई है बेटा, ना ना किसे माल नू हाथ पाण तो पहले, किसे बिजनेस नू हाथ पाण तो पहले, कोई लेन देन का मामला करन तो पहले मा हाजा ये तहकीक पहले करिया कर, पहले हराम ना मूँह काला करना, ढिड पलीत करना, आल औलाद नू हराम खवाना, फिर मौलवियों को फतवे पुछने शुरू कर देना। वेख लो एक देहाती सियापी है, तो इखलास वेख लो ते मुहब्बत वेख लो, मा हाजा ए की है, उन्होंने आखिया कसमुन कसमहु लका रसूलुल्लाह, ए नबी अलैहिस्सलाम ने माल गनीमत दी वंडी पाई है ते तेरा हिस्सा कढ़िया है, तवज्जो फरमाना, अपने हिस्से का समान चुकिया है, ते आमिना दे दुर्रे यतीम इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी खिदमत अंदर टुर गया है। नौजवानों ऐदा ना ईमान जे, ऐदा ना इखलाफ जे, ऐदा ना सिदक जे, ऐदा ना इस्लाम दी मुहब्बत जे, कहन लगे अल्लाह दे नबी मा हाजा आ की है, फरमाया मैं जिवें बाकियां दा हिस्सा कढ़िया तेरा भी कढ़िया है। फरूक आबादी ओ देहाती सियाबी कहन लगा अल्लाह दे नबी ए हिस्से लैण वास्ते ते कलमा नहीं ना पढ़िया, ए वंडियां लैण वास्ते ते कलमा नहीं ना पढ़िया, मैं पता कलमा क्यों पढ़िया, अन उर्मा हा होना व अशारा इला हल्के ही बेसामिन, अल्लाह दे नबी मैं ते कलमा इस वास्ते पढ़िया इंज अपने हलक वाल इशारा करके कहिंदा मेरे हलक च तीर वजे ते रब मेरे ते राजी हो जाए ते मेरा अल्लाह मेरे लिए जन्नतां दे सारे दरवाजे खोल देवे।
अल्लाह दे नबी आ हिस्से लैण वास्ते ते नहीं ना मैं कलमा पढ़िया। रसूल पाक सलाम ने फरमाया जे सच्चे हैं ते अल्लाह भी अपने वादे सच्चे कर देगा। खैर थोड़ा जिहा वक्त गुजरिया, जरा तवज्जो फरमाना। नबी कुल कायनात इमाम उल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जंग लड़ी, उहदे अंदर यह भी दिहाती सहाबी टुर गया ते नबी अलैहिस्सलाम ने की वेखिया, इंज सहाबा ने उन्हूं तीर लगा ते उस दिहाती सहाबी नूं इंज अपने हथां ते उठाया ते अपने बाजुआं ते उठा के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी खिदमत अंदर आ गया। आपने इधर वेखियो, नज़र भर के वेखिया, आपने फरमाया आहुवा हुआ हुआ ए नहीं, फरमाया हाँ अल्लाह दे नबी ओ ही है। ते नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वेख लो इन्हें अल्लाह तबारक व ताला दे नाल सच्चाई का इजहार किया ते रब ने भी अपने वादे सच्चे कर दिते ने। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने तवज्जो फरमाना, किड्डा सोहना खात्मा होया। अपना जुब्बा नबी अलैहिस्सलाम ने उतारिया, नबी अलैहिस्सलाम ने अपने जुब्बे ते चोगे अंदर उस देहाती सहाबी नूं कफन दिता, फिर चुक के मैयत पाक नूं सामने रखिया। फिर नबी पाक ने जनाजा फड़ाया ते सहाबा आंदे ने एक दुआ साढ़े भी करनी पई। आपने फरमाया अल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नहु खरजा मुहाजिरन फी सबीलिका फकुतिला शहीदन व अना शहीदुन अलैह। ए मेरे अल्लाह, इन्हें तेरा तेरे वास्ते दर घर सारा कुछ छड़िया, तेरे रस्ते अंदर शहीद हो गया ते मैं तेरा नबी गवाही देना। अल्लाह मेरे सहाबी दी शहादत नूं कबूल फरमा ले। या अय्युहल लजीना आमनु तक्कुल्लाहा हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। आ मेरे वीर, इखलास होवे, ईमान होवे, सिदक होवे, शिद्दत ते मोहब्बत होवे ना, इधर वेख फिर एंड बंदे दा बड़ा सोहना हुंदा ही। मैं एक होर वाकया बुखारी चो पढ़ के तुहाडा ईमान ताज़ा करना। ओए दुआ पहले ही कर लो, वाकया सुनने तो पहले। अल्लाह सानू भी इहो जी काबिले रश्क मौत अता फरमा। बार ले नहीं बोले, अल्लाह एहो जी काबिले रश्क मौत अता फरमा। हजरत साद बिन मुआज़ रसी अल्लाह ताला अन्हो दा तज़किरा जरा सही बुखारी जो बढ़ के दे वेखो। गज़वा खंदक दे अंदर इन्हां नूं तीर लगा, मेन रग जिहड़ी है ना कट गई है, खून बहिंदा जा रहा है बहिंदा जा रहा है, तो बड़े बीमार हो गए ने। रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फज़ारा बन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैमतन फिल मस्जिद लियऊदहु मिन करीब। फरुखाबादियों मैं कुर्बान जावा साध दे मुकाम तो, किसे नू म्यू हस्पताल मिले है, किसे नू अलाइड हस्पताल मिले है, किसे नू सिविल हस्पताल मिले है, कैसी काबले रश्क मौत आन लगी है। अल्लाह पाक ने मस्जिद नबी नू हस्पताल बना दिता है। नबी अलैहिस्सलाम ने अज खैमा लगाया। रोजाना नबी पाक तिमारदारी कर दे दुआ कर दे, तिमारदारी कर दे दुआ कर दे। किड्डा मुखलस है मेरा साध, ते तजता वेले उठ के साध अल्लाह नूं कहिंदे मेरे अल्लाह ए जड़ी मेरी रग एहो जिहा इखलास पैदा कर मुसलमाना दे बारे, मजलूम फलस्तीनिया दे बारे। मैं रुक के इसराइल वास्ते बद दुआ करनी चाहना, मेरा ईमान ताज़ा कर दे। इसराइल ममालक वाले गुंडे घुमाशते जो फलस्तीन ते जुलम कर रहे ने, अल्लाह इन्हां नूं अपनी ताकत ते कुव्वत दे नाल इबरत दा निशान बना दे। सारे नहीं बोले, अल्लाह पाक इन्हां दा सत्या नास फरमा दे, अल्लाह इन्हां नूं तबाहो बर्बाद फरमा दे, अल्लाह मजलूम फलस्तीनी मुसलमाना की मदद फरमा दे। हजरत साद ने दुआ कैसी कीती है, आंदे ने या अल्लाह जे हजे जंग बाकी है पुत्रो कितने जवानी बर्बाद पै कर दे। वेखो गल्ला रब ना की कर दे ने, या अल्लाह जे जंग बाकी है ते मेरा जख्म ठीक कर दे। तैनू पता है जिन्ना ने नबी नू दुख दिता ते नबी नू सताया, मेरी सब नालों बड़ी ख्वाहिश है वे कि मैं उन्हां दा मुकाबला करा ते नबी दा दिफा करा, ते जे जंग खत्म हो गई है ते नहीं भी ना मेरा जख्म ठीक ते कोई मेरा इतराज नहीं। मेरे आ सोने रब्बा, फिर तू मेरी शहादत इस तरह ही लिखिए ते मैनू शहादत अता कर दे। दुआवां करदे ने ते अल्लाह के इल्तजावां करदे ने। खैर जख्म हरा ही रहा, खून बहिंदा रहा, अल्लाह दा करना। हजरत साद रजी अल्लाह
ताला अनहो दी काबिले रश्क मौत वेख लो मस्जिद नबी हस्पताल जे रुसाना नबी पाक दी तिमार धारी जे ते दिल दा इखलास ते ईमान ते मुसलमाना दी मुहब्बत है जे ते मस्जिद नबी अमदरी फौज शहीद होए जे फिर नतीजा की निकले है नबी पाक दे सिहाबा ने एंजो नदी मैयत उठाई है ते वजन कोई नहीं आपने फरमाया इन्नल मलाइका कानत तहमिलुहु इन्नल मलाइका कानत तहमिलुहु व फुतिहत लहु अबवाबुस समा व हाज़ल लज़ी तहर्रक लहुल अर्श व शहीदहु सबून अल्फा सियाबान ने अल्लाह दे नबी वजन ही कोई नहीं भार ही कोई नहीं वेट ही कोई नहीं इंज लगता है जिवें मैयत है ही नहीं बड़े हौले ने आपने फरमाया इस मेरे सियाबी नूं तुसी नहीं उठाया इनू ते रहमत दे फरिश्तियां ने उठाया फरमाया आसमान दे सारे दरवाजे खुल गए फरमाया आसमान दे सारे दरवाजे खुल गए इन्ना ईमान फरूकाबादियो इन्ना ईमान इन्ना इखलास इन्ना मुसलमाना दे नाल सच्चा सी फरमाया वहास अल्लाह जी तहर्रक लहुल अर्श अल्लाह दा अर्श भी हिल गया जो साद दी मौत हुई है ते अल्लाह ने साद दा जनाजा पढ़ लई आसमान तो 70,000 फरिश्तिया नू मदीने अंदर नाजल फरमा देता है नहीं रहना यार प्यारे आने टह जाना ही महल चुबारे आने इत्थे फकीरां वांग बसेरा है ना कुछ तेरा ना कुछ मेरा है इतों नज़र बचा के टुर चलिए साडा अगे सफर लंबेरा है ओ मेरे वीर मुसाफर जाग जरा इस जग दा इको फेरा है कबरां दे ढेर चेरे ने दस थले वसदे केड़े ने कुछ तेरे ते कुछ मेरे ने ए उजड़ गया दा डेरा है लो जी दुआ मैं करनी है कबूलियत दी कड़ी है तौफीक अल्लाह ने देनी है अल्लाह पाक सानू भी ना हजरत साद बिन मुआद रजी अल्लाह ताला नु जैसी काबले रश्क मौत दे शहादत अता फरमा यही लोग ने जिन्ना दे बारे कुरान कह रहे है इन्नल्लज़ीना कालो रब्बुनल्लाहु थुम्मा इस्तकामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तखाफू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा व लकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ इखलास पैदा कर ईमान पैदा कर सिदक पैदा कर ओए मुसलमाना दी इस्लाम दी हुब पैदा कर खात्मा ईमान ते होएगा आइए मैं एक दूसरा सबब बयान करना मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद इमाम अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फरामीन तो पता लगता है यह भी दूसरा सबब है जेड़ा बंदा सुबह दे अजकार पढ़ता है शाम दे अजकार पढ़ता है रात दे अजकार पढ़ता है अल्लाह पाक सुबह शाम ते रात दे अजकार दी बरकत दी वजह तो अपने बंदे नूं मौत दियां तलखियां तो बचा के अल्लाह उहदा खात्मा ईमान ते कर दिंदे ने ओए नाश्ता भुल जाई ते शाम दा खाना भुल जाई ओए डिनर भुल जाई ते रात दे खाने भुल जाई मैं तालिब इलम फैसलाबाद आके तेनू रब दा वास्ता दे के कहना जे सुबह दे अजकार नहीं ना पढ़ता ते बड़े खसारे अंदर है जे शाम दे अजकार नहीं ना पढ़ता ते बड़े खसारे अंदर है जे रात नू सौण लगा बावजूद अपने बिस्तर ते लेट के रात दे अजकार नहीं पढ़ता ते अल्लाह दी इज्जत दी कसम बड़े खसारे अंदर है जे तू नहीं पढ़ता ते तेरे बच्चे भी नहीं
नहीं पढ़ते, तू नहीं पढ़ता तो तेरे घर बार वाले भी नहीं पढ़ते। वाकया मैं ज्यादा तफसील अंदर नहीं जाना चाहता, अगर मैं चुन चुन के दुआवा दसा तो असर का टाइम इतने हो जाएगा। फलां दुआ नबी पाक ने फरमाया जन्नती, फलां दुआ नबी पाक ने फरमाया जन्नती। लिहाजा मैं इख्तसार के नाल दूसरा अमल बयान कर दिता है। एक तो अपने अंदर इखलास पैदा कर, ईमान पैदा कर, सिदक पैदा कर, तो इस्लाम ते मुसलमाना दी शिद्दत दी मुहब्बत पैदा कर। ते दूसरा सुबह दे अज़कार अंदर गफलत ना करी, गल बड़ी माड़ी हो। शाम दे अज़कार अंदर गफलत ना करी, बेटा खतरा ही कितने एंड बड़ा भैड़ा ना हो जाए। ते रात नू गाफलां वाली नींद ना सोया कर, रात नू नबी पाक दी सुन्नत दी मुखालफत करके ना सोया कर। दुआ मैं करनी आमीन, तुसी कह दियो अल्लाह जिद्दन साडी मौत होए ना, अल्लाह सानू उदन भी सुबह शाम ते रात दे अल्लाह अज़कार पढ़न दी तौफीक अता फरमा। सारे बोलो अल्लाह अज़कार पढ़न की तौफीक अता फरमा। माशाल्लाह 60 साल 70 साल उम्र हो गई है, शोभा हिफज बह के कारी साहब को सुबह के अधिकार याद कर लो। ए असी कुरान ठेके तो बच्चियों नूं दिता है, खुद भी बह के शाम के अधिकार याद करो, रात के अधिकार याद करो। आइए हुण मैं तीसरा अमल बयान करना, मेरे और तुहाडे पीरो मुरशद इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक ख्वाब बयान फरमाया। नबी दा ख्वाब भी फरूकाबादी हुज्जत है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने रब तबारक इमाम अलबानी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत शेख जुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह, सब मुहक्कीकीन मुहद्दिसीन ने इस रवायत को सही करार दिता है। नबी पाक फरमाते ने ख्वाब अंदर रब तबारक व तआला मेरे को बड़ी खूबसूरत शक्ल अंदर आए, तो मेरे दो कंधियां के दरमियान हथ रखिया। नबी पाक फरमाते ने मैं अपनी छाती चो दी ठंडक महसूस की, ते अल्लाह पाक ने मैनू आखिया, ये भी एक वही दी किस्म है। अल्लाह पाक ने आखिया या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुसी ये गल जानदे हो, फीमा यख्तसिमुल मलाउल आला, उन्हां अमलां नूं जानदे हो जेड़े अमल मोमन बंदा जमीन ते करदा है, ते उच्चे मरतबे वाले फरिश्ते झगड़ना शुरू हो जाते ने। एक कहिंदा ए अमल लैके रब कोल मैं जाना, दूसरा आंदा नहीं मैं जाना, पता है कि अमाल ने। अल्लाह के नबी पाक ने फरमाया मैं नहीं जानता। सुनो नबी पाक ने फरमाया अल्लाह अकबर, आपने फरमाया ओ बंदा जिन्हों जमात नाल नमाज पढ़न का बड़ा चा रहिंदा, ना नफा वेंदा ना नुकसान वेंदा, ना दुकान वेंदा ना नींद वेंदा ना बैड वेंदा, बड़ा चा रहिंदा जमात ना नमाज, जमात ना नमाज, जमात ना नमाज। फरमाया जिन्हों जमात ना नमाजा पढ़न का चा रहिंदा, गर्मी होवे सर्दी होवे गर्म पानी नहीं वेंदा गर्मियां अंदर, ठंडा पानी दे वेंदा ठिठर दियां रातां अंदर, वुजू भी चा नाल करदा ते जमातां नाल नमाज पढ़दा है, जोर पढ़दा है, असर डीकदा रहिंदा है, असर पढ़दा है, मगरब दा इंतजार करदा रहिंदा है, मगरब पढ़दा है, इशा दियां फिकरां पै गईयां, रातां नूं करवटां बदलदा है ते फजर दा इंतजार करदा है। फरमाया जिस बंदे नूं जमात नाल नमाज पढ़न दा चाए, जिहड़ा ठंडे पानी दे नाल जिहो जिहा भी मौसम है सोहणा वजू करदा है, दूजी नमाज दी जिहनूं फिकर रहिंदी है। फरमाया आशा बे खैर वा माता आला खैर, जिन्नी देर तक जिंदा रहेगा भलाई दे जिंदा रहेगा, ते जदों मौत आएगी अल्लाह इनू खैर वाली मौत अता फरमा देने। पुत्र रोजाना होंदिया रहिंदिया ने, आलूआं दे पिछे ही पिया है, फलां दी रेहड़ी दे पिछे ही पिया है, पुत्र रोजाना होंदिया रहिंदिया ने, लुडो ही खेडदा रहिना है, यारा जी बैठा रहिना है, इन्हां गमाश्तियां दे अंदर चौंकां चरस्तियां च खड़े हो के जमातां जाए कर देना, जिन्हां ने चज ना तेरा जनासा भी नहीं पढ़ना, ते तेरी कबर ते जाके जिन्हें दुआ भी नहीं करनी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिन्हों नमाज का चा रहा तो वजू पूरे तमाम ना करता है, एक नमाज तो बाद दूजी नमाज की उन्होंने फिक्र रही है, जिनी देर तक जिंदा रहेगा खैर ते जिंदा रहेगा, जो मौत आएगी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया खैर ते मौत आएगी। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकाते ही वला तमूतुन्ना इल्ला وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ। दुआ मैं कर
करना आमीन कहना अल्लाह सानू इखलास सिदक ते अल्लाह पाक अहले इस्लाम दी सच्ची मोहब्बत नसीब फरमा सुबह शाम रात दे अज़कार नसीब फरमा ते या अल्लाह सानू नमाज समझ के तर्जुमे ते गौर करके माने ते गौर करके निठ के विच के पूरे तमाम दे नाल अल्लाह सानू नमाजा पढ़न दी तौफीक अता फरमा लो जी हुण मैं चार निशानियां बयान करना मरन लग्या जिस बंदे ते आ चार निशानियां या चारां चो इक निशानी आ गई समझ लो अल्लाह पाक नू उहदा मरना भी पसंद आ गया ते रब ने उहनू अपनी जन्नत दा मेहमान बना दिता रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया पहली निशानी सुन लो फरमाया मन का ना आखिरो कलाम ही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्ना छड़ा बंदा मौत दियां सख्तियां बेहोशियां दे अंदर अकीदा भी सोहना है अमल भी सोहना है ते मर लगा पड़ गया ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़दिया मौत आ गई ओदा खातिमा ईमान ते वे ते अल्लाह पाक उहनू अपनियां जन्नतां दा मेहमान बना दिंदा है ओह बड़ा मरूब वाकिया नहीं बुखारी अंदर वाला माँ कोलों सुनिया एक यहूदी बच्चा नबी सलाम की करता हुंदा सी खिदमत बीमार हो गया नबी पाक यहूदी दी तिमारदारी लई तुर गए हाजी साहब इतने बदबख्ती है वे जे मेरे नजम का नहीं ना नौजवान मेरी तंजीम का नहीं तिमारदारी ते दूर की गल है मैं दा जनासा भी नहीं पढ़ता जमाती तासुब ने सतिया नाश कर दिता है दिल की तंगी ने सतिया नाश कर दिता है इतने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान वेख मुकाम वेख ते यहूदी दे बच्चे दी औकात वेख जगां दे पीर रब दे हबीब इमाम उलंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी बच्चे दी तिमारदारी लई टुर गया वाकिया मुख्तसर ते नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बच्चिया कुल ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ला उन्हें अंज अपने अबू वाल वेख्या बाप ने आख्या अते अबल कासम नबी पाक की ताबेदारी कर उन्हें ला इला इला ला पढ़िया ते नबी पाक ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनकज़हू मिनन नार एक नमाज नहीं सू पढ़ी हज नहीं सू किया उमरा नहीं सू किया इन्हें तहज्जुद कोई नहीं पढ़ी नफल कोई नहीं पढ़िया कलमा पढ़िया नाल ही मौत आ गई है अल्लाह ने जन्नत के अठे दरवाजे ही खोल दिते ने हजरत बुरैदा रसी अल्लाह तआला दा भरा बीमार होया तो जो रखना भरा दी दिमारदारी टुर गया दूजी निशानी फर आ जबीनाहू यारको वेख्या भरा दे मत्थे ते आलमे नज़र मौत दी कैफियत ते मत्थे ते इस तरह पसीना आया ते हजरत बुरैदा ने जो पसीना वेख्या ना मेरे वेख्यो कहन लगे अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर समय तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं अल्लाह दे नबी को सुनिया फरमाया अल मुमिनो यमूतु बिअराकिल जबीन हजरत बुरादा फरमाते ने अपरावा तेरे लिए मुबारक होए पसीने आए ने जदों तेनों मौत आई है मैं नबी पाक को सुनिया सी आपने फरमाया मोमन नू जदों मौत आउंदी है ओदे मत्थे ते नबी पाक ने फरमाया पसीना आ जांदा है तीसरी निशानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां गल्लां जो जेड़ी जाहिर हुंदी है जेड़ा बंदा नेकी करदा करदा बोलो नेकी करदा करदा दुनिया तो टुर गया नमाज पढ़दा पढ़दा टुर गया कुरान पढ़दा पढ़दा टुर गया इहराम दी हालत अंदर टुर गया या और कोई जिक्र करदा करदा टुर गया ये भी इस गल दी अलामत है अल्लाह नूं इहदियां मेहनतां पसंद आ गई ने ते अल्लाह ने रहमतां ते बरकतां दे सारे दरवाजे ही खोल दिते ने हजरत अबू सालबा खुशनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आखिरी गल्लां तवज्जो नाल सुनना इन्हां दे बारे में पढ़िया तहज्जुद की नमाज में पढ़ते ने मेरा वेखो तहज्जुद की नमाज पढ़ी तो रब रब करते ने सजदे की हालत अंदर गए ने ते अबू सालबा खुशनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी रूह सजदे अंदर परवाज कर गई है इसे दौरान ना बेटी नू सुतिया ख्वाब आया कि मेरे अबू की कुछ तबीयत न साज है उठी दौड़ी दौड़ी अम्मी दे कोल गई कहन लगी अम्मी अबू किथे ने मां कहन लगी जिस मुसले ते तेरा अब्बा उठ के तहज्जुद पिया पढ़ता उत्थे तहज्जुद पढ़ते हैं उस जगह ते गई अबू नू हिलाया
सजदे चो बाप नहीं हिलिया, बाप दिया सजदे की हालत अंदर रब ना मुलाकात हो गई ने। दिलों आमीन कह दी अल्लाह एहो जी मौत दे दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना अरफा दा मैदान है, तवज्जो रखना अरफा दा मैदान है, ते एक सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बिल्कुल नाल खड़े ने अपनी ऊंटनी ते, ते अचानक बिदकी ऊंटनी ना ते ठा करके थल्ले डिगे, मनका टुट गया ते सहाबी फौत हो गया। ते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इहराम दी हालत अंदर फौत हो गया। ते नबी पाक ने फरमाया वला तो खमेरू रासाहू फरूका बादिया, वक्त मेरे तेरे ते भी आना है, कोई फैसला करके नतीजे ते पहुँच। आपने फरमाया दा सिर ना टकया दे, इन्नहू युबअसु यौमल कियामत मुलबिया, कल कियामत आले दिन इहराम दी हालत अंदर उठेगा ते एदी जुबान ते होएगा लब्बैक। लो जी हुण तुहाडा शौक वेख के, चूंकि रिक्कत भी तुहाडे ते तारी है, तुहाडी हुण आमिल तां बड़ा मुल है। मैं कि छोटी जी इंशाला ना शेरां अंदर दुआ करनी है ते बड़ी मुहब्बत ना आमीन कहा जे, लिबास कबर वाला असी पाके आवांगे, लिबास कबर वाला असी पाके आवांगे, सारे दुनिया दे दुख मिटा के आवांगे, लिबास कबर वाला असी पाके आवांगे, सारे दुनिया दे दुख मिटा के आवांगे, खत्म करके आवांगे अपनी सजदा जनों, रब्बा सानू भी बुला लै असी जाना हज नू। अच्छा इमाम इब्ने हजर दी किताब है अद-दुररुल कामिना, उहदे अंदर मैं पढ़िया इमाम मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े इमाम गुजरे ने, जोर ते असर दे दरमियान दा टाइम है, जोर पढ़ी है वजू कीता है, ऐतल कुर्सी पे पढ़ते ने, ऐतल कुर्सी पढ़दियाँ पढ़दियाँ रब ना मुलाकात हो गई है। एक अल्लाह का नेक वली बयान करता है सऊदी अरेबिया का वाकया, कार का एक्सीडेंट होया, आंदे ने मैं जो कार का दरवाज़ा खोल के अंदर गया, तिलावत लगी तो बच्चा खून अंदर लत पत, खैर दवा दव उन्हों मैं कार चो बाहर कढ़िया, अपनी कार अंदर पाया तो नीम मदोश है, यज हाउ बोबे ही इलल मुस्तशफा, वह कहता है जिनी देर तक मैं हस्पताल लैके उन्हों जाता रहा वह बच्चा उन्नी देर तक कुरान ही पढ़ता रहा। ते दुआ ना कर लीए असी पढ़ते रहिए कुरान अल्लाह, दुआ मैं करना रुक के जरा जो थोड़ा टाइम आए ना उदो मोहब्बत नाम इन कहा जे, असी पढ़ते रहिए कुरान अल्लाह, साड़ी पढ़ते हैं निकले जान अल्लाह, इंज नहीं मुहब्बत दे नाल, जिवें मुहब्बत ना आयो तेरा दिल ना आमीन कहा जे, असी पढ़ते रहिए कुरान अल्लाह, साड़ी पढ़दे आ निकले जान अल्लाह, सानू ऐसी खुश इलहानी दे, सानू ऐसी खुश इलहानी दे, सानू ऐसी तरज बयानी दे, तेरी खलक जिदों कुरान सुने सारी खलक कवे सुबहान अल्लाह, असी पढ़ते रहिए कुरान अल्लाह, साड़ी पढ़दे आ निकले जान अल्लाह। जिस बंदे दे मत्थे ते पसीना आ गया रहमतां हो गई जे, जुबान ते कलमा आ गया रहमतां हो गई जे, ते जेड़ा बंदा उस हालत अंदर ही नेकी करदा करदा टुर गया, अल्लाह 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 एक दी सुनावा मुस्लिम दी, फरमाया कुल्लो अब दिन युब आसो अलामा माता लई, जेड़ा बंदा सजदा करदिया फौत होया होएगा क्यामत वाले दिन सजदा करदे ही उठाया जाएगा, जड़ा तहज्जुद पढ़दी ना फौत होया होएगा, तहज्जुद पढ़दा ही कियामत वाले दिन उठाया जाएगा। चौथी गल सुन लो भी निशानी जे, नबी पाक ने फरमाया रवायत हसन दर्जे दी जे, जड़ा बंदा अकीदा सुने जुमे दे दिन फौत हो गया या जुमे दी रात फौत हो गया, ये भी इस गल की निशानी है, रब ने अजाबे कबर तो बचा के ते जनता दे सारे दरवाजे ही खोल दिते ने। सऊदी अरेबिया के एक बहुत बड़े शेख ने शेख मुगामसी ए हफीदा हुल्लाह ताला, ए मस्जिद कुबा अंदर भी इमाम रहे ने, इन्होंने एक वाकया सुनाया, उन्होंने एक बंदा जुमे का देने तवजो रखिया जे, अगो आमीन मर्जी ना कवे जे, जुमे का देने इन्हें नमाजे जुमा पढ़ी है मस्जिद नफरी के अंदर, तो असर तो बाद का टाइम है, असर की नमाज पढ़ी है, मदीना शहर है मस्जिद नबी है, रोज़ा तो मेरे आजिल
बोले आज ना रोजा तो मेरे हासिल जन्ने हाथ चुक के दुआ पिया कर दे ते मदीना शहर नबी दी मस्जिद जुमे दा दिन असर तो बाद दा टाइम है दुआ कर दिया रब ना मुलाकात हो गई। इनू असी अरबी चाहते हैं शराफुल कौल व शराफुल हाल व शराफुल जमान व शराफुल मकान। कल भी सोनी पिया कर दुआ मंगद हाल भी सोना है टैम भी सोना है ते जगह भी सोनी है। अल्लाह सानू भी यहोजी मौत नसीब फरमाई। अर रियाज शहर अंदर ना एक बहुत बड़ा जनाजा होया ते वो जिन्हें जनाजा पढ़े आना मेरे दिल च ना ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं पता करना है कि यह मैयत दा की मामला है। इतना बड़ा जनाजा इस नौजवान का आंदे ने जो मैं तहकीक की थी ते पता लगा ये नौजवान जुमे वाले दिन इन्हें जुमा पढ़िया खुतबे तो बाद नमाजे जुमा खड़ी हुई है दूसरी रकत दे जो दूसरे सही दे अंदर गया तो यदि रूह परवाज कर गई है ते करदा की सी बच्चियां नू नाजरा कुरान पढ़ांदा सी की ओए नाजरा कुरान पढ़ाना अल्लाह दी कसम है बड़ी वड्डी वजारत जे वजारत आप जा बदबख्ता कुरान याद करके भुला बैठे दुनिया दे टकियां दी खातर दुनिया दी लानत दी खातर तेरे जिन्ना बदबख्त केड़ा तेनू रब ने कुरान दा खजाना दिता लेकिन तू दुनिया दे छिलड़ां पिछे लग के कुरान नू भुला दिता है। और जेड़े टीचर हजरात कॉलेज और यूनिवर्सिटी और स्कूल दे तशरीफ फरमाओ मैं तुहाडे कोलों भी एक सवाल करना चाहना अपनी पे वास्ते मैथ पढ़ाते हो इंग्लिश पढ़ाते हो बायोलॉजी पढ़ाते हो सब कुछ पढ़ाते हो तो यह भी सोचो कभी किसी नू को कुरान की एक लाइन नहीं पढ़ाई जे। बच्चियां नू नाजरा खुद पढ़ाओ बच्चियां नू नाजरा खुद पढ़ाओ इत्थे खुद नाजरा नहीं आता खुद तर्जमा नहीं आता अल्लाह कुरान की मोहब्बत नसीब कर दे। लो आखिरी गल्ला सुन लो फिर मैं नमाज खड़ी करा फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ा तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। ओ बदबख्त जेदा खात्मा बड़ा भैड़ा जे कन खोलिया जी आखिरी गल्ला हराम खोर बंदा केड़ा बोलिया जे ना भैणा दा हक मरन वाला रोल ने भैणा नू अदालत अंदर सूद खाना है रिश्वत खाना है चंदा खाना है फराड खाना है। हराम खोर बंदे दी मौत बड़ी भैड़ी जे पुत्र हथ जोड़ने जायज नहीं वरना मैं मिंबर ते खड़ा तेरे अगे हथ जोड़दा बेटा किसे व्यक्ति चो चोरी ना करी बेटा किसे दे माल दे नाल वादा काटा ना करी। हराम खोर दी मौत बड़ी गंदी जे बड़े बड़े मुतकब्बिर हुण ते बड़ी छाती चौड़ी करने ना ओए बड़े बड़े मुतकब्बिर जालिम ते शोख मिजाजां वाले हजरत इजराइल होना ने जद गल विच संगल मारे कोई ना बोले आ जदों सपाइया मार लिया हथ कड़िया मौत वेले गाफिल बंदे निकल जा सन सब अड़िया हक वालिया दे हक वापस कर दे दुआ मैं करना ता हदे निगाह बैठे हो कम अज कम तुहाडी आमीन फरुखाबाद अंदर ते जानी चाहीदी है। अल्लाह लुकमाए हराम तो बचा के अल्लाह हलाल नाल साडियां जरूरतां पूरियां फरमा। ओए फहाशी पसंद बंदा दयूस बंदा बेखैरत बंदा ओदा भी खात्मा बदतरीन जे। हाजी साहब सर्वे करो जेड़े तुहाडे मुल्क दे अदाकार मरे ने गुलूकार मरे ने आ जिन्नियां डांसरां तुहाडे मुल्क च मरियां ने इन्हां दे आखरी वक्त नूं देखो जिन्हों ने कौम के जवानों को बेखैरत बनाया बेहया बनाया। अल्लाह की कसम उठा के कहना रब ने दुनिया के हिसाब बराबर करके इन्हों के चेहरिया से लानत पा के इन्हों खलके खुदा के सामने इबरत का निशान बनाया। रातों उठ के मुजरे सुनने रातों उठ के फेसबुक से बदमाशी बेहने तू तो कुरान पढ़ना आया सै
उड जाना पंछी जेड़ा तेरे विच बड़ा तड़फने ना अखा कढ़ने डेले कढ़ने बाप अगों ते बड़ा अड्डी चुक के हराम फिरने ते फांसी फिरने ते कोई दाढ़ी आला बुजुर्ग कवे ना ना पुत्र ते ओदी दाढ़ी दा मजाक उड़ाने उड जाना पंछी जेड़ा तेरे विच बोलदा कौड़ी भी नहीं मुल पैना तेरे इस खाली खौल दा एक डाढ़ा तू हिसाब देना एक एक बोल दा खत्म हो जानिया ने शाना जो चेरिया कबर नो ढीका रोज रेंदिया ने तेरिया मौत हर रोज पावे तेरे कर फेरिया खाली इथे आया है ते खाली इथों जाना ई तियां ते पुत्रां तेरे कम नहीं हो आना ही दिन राती करें जिन्ना लई तो बंदिया हेरा फेरिया कबर नो डीका रोज रेंदियां ने ते अस्तगफिरुल्लाह अलियाज़ बिल्ला नबी पाक ने फरमाया जेड़ा बंदा शराब पींदा मर गया कल क्यामत आल दिन शराब पींदा ही उठेगा जिहड़ा जिना करदा मर गया जिना करदा ही इस गंदी हालत अंदर ही उठेगा कई पिछे जे अखबार से फोटो आई सी भरा दी शादी ते शराब पी के भंगड़ा पा रहा है इन्नी शराब पी ली इन्ना मस्त हो के भंगड़ा पिया पाता है कि बदबख्त भंगड़ा पाता पाता ही मर गया कई ढोल वजाते वजाते मर गया डांस करती करती मर गई फरमाया जिस हालत अंदर मरेगा अल्लाह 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 यार ए घड़ियां मंगिया करो हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु लम्मा हज़रहुल मौत जदों मौत दा वक्त करीब आया दआबे सियाबिन जदो दिन अपने नए कपड़े मंगवाए नए कपड़े पहने ते कहण लगे पुछिया जी नवे कपड़े क्यों पाए जेडे सोहणे कहण लगे मैं नबी पाक को सुनिया सी आपने फरमाया सी जिन्ना कपड़िया च मौत आएगी कल क्यामत आल दिन अल्लाह उन्हां कपड़िया च उठाएगा ओए लै भी पैकेज देंदा जे इधर वेखो बंदा होवे ना ठीक इखलास होवे ईमान होवे हफ्ता पहले दो तीन दिन पहले घंटा चंद के खबर हो जाती है कि हुण पैगाम आ मैं सरगोदे के कबर ते दुआ करके आया कल्ला ही बाबा तौहीद परस्त सी जिदन फौत होया उन्हें सारे नूं बुलाया कमरा साफ कराया क्या खिड़कियाँ खोल दो दरवाजे खोल दो ते सारे घर वालियां नूं आखिया तुसीं मैनूं सारी जिंदगी बड़ा सताया है अल्लाह दी तौहीद दी कामयाबी जे ते नबी दी सुन्नत अंदर सारी निजात जे अतर लाया कपड़े पाए खुशबू लाई घर दियां नूं तौहीद दा आवाज़ कीता है ते बुजुर्गां दी रूह परवाज़ कर गई है अम कुन तुम शोहदाबनी आखिरी बदबख्त बंदा सुन लो जिहड़ा बंदा ढिड दा पलीद है संघ दे ले दिल दा घोड़ा है दिल दा मेल है अपने नाल ही मुनाफकता करता रहना है अपने दी किरदार कशी करता रहना है चौबी घंटे कंड पिछे अपने ही जहर उगलता रहना है फरुखाबादियों मैं मिंबर ते खड़ा ताडे इलाके का मैनू नहीं पता अल्लाह जानदा मैं ऐसे ऐसे इलाके वेखना अपने ढिड च इन्नी कालक चुकी फिरदा अपने जमातियों वास्ते जिनी कालक साइयां वास्ते भी रखनी जायज नहीं अल्लाह सानू दिल की नरमी नसीब फरमा दे अल्लाह दिल की नरमी नसीब फरमा दे हराम खोर बंदा रुल गया अज नहीं तो कल शिकंजे अंदर आ गया संग दिल बंदा दिल का ढिड का पलीत मुनाफक सीना तंग हर वेले खुफिया शरारता वैसे जेड़ा बंदा चाहता ना मेरा खात्मा ईमान ते होवे आ गुस्से ते थोड़ा जा कंट्रोल कर आ जेड़ा तेनू अपने गुस्से ते बड़ा है ना मैनू गुस्सा चढ़े ते पता नहीं लगता अल्लाह माफ करे जदों फरिश्ते आउंदे ने पुत्रा उदों भी पता नहीं लगता
खुफिया शरारतां करन वाला फड़िया गया ते दुआवां पता केड़ियां पढ़नियां जे पहली दुआ रब्बे कदा तैतनी मिनल मुल्क वालम तनी मिन तअवील अल अहादीस फातिर समावात वल अर्द अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा तवफनी मुस्लिम व अलहिकनी बिसालिहीन रब्बाना ला तुझे कुलूबाना बादाइज हदईता ना व हबला ना मिल्ला दुन का रहमा इन्ना का अंतल वहाव तीसरी दुआ पढ़िया कर अल्लाहुम्मा मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनक चौथी दुआ जनाजे वाली सईदे च पढ़िया कर अल्लाहुम्मा मन अहयैताहू मिन्ना फअहयही अलल इस्लाम व मन तवफ्फैताहू मिन्ना फतवफ्फहू किथे याद आ गया उमर मेरे उम्र वाली दुआ भी कदी तजद वेले पढ़ लिया कर अल्लाहुम्मा रज़ुकनी शहादतन फी सबीलिक वजअल मौती फी बलदे हबीबिक अल्लाह शहादत दी मौत अता कर दे ते मदीने शहर दी मौत अता कर दे रो रो के दुआवां कर इल्तिजावां कर मिट्टी कोलों पानी बनियो फिर जौक ते जौकों बोडी वक्त मुआयन शिकम माई दे तेरी शकल बनी जलोटी फिर बच्चा बन के बाहर आयो बन्नी फिरे लगोटी फिर शेर जवाना कड़ियल होयो पार करें हर चोटी फिर शेर जवाना बुढ़ा होयो ते टुर न सके बिन सोटी जो कुछ पढ़िया भुल गया तैनू ते तेरी सुक गई गर्दन मोटी दुनिया ते जाया कर लियू रासख दुनिया ते जाया कर लियू रासख रब उकबा करे ना खोटी या अयो अल्लज़ीना मनुत्तकुल्लाह हक्का तुकाते ही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून हजरत मैं ना एक बुजुर्ग तो वेखिया सारी जिंदगी फिल्मा वेखिया हराम खादा जो मौत वक्त करीब आया ना इधर वेखिया इधर छलांग वो की होया जो कीता है बदियां बदकारियां अल्लाह ने सारियां फिल्मा चला दितियां ने पुत्र लुक लुक के जो करना ही सारा तेरे सामने आना ही हांडी दे विच जो होवे ना उबाले टाइम ओ ही बाहर आउंदा है जे दुध है ते दुध ही बाहर आउना है जे तजाब है ते तजाब ही बाहर आउना है गंद ही बाहर आउना है सीना चौड़ा रख और अपना दिल कुशादा रख रिश्तेदारां दे बारे मुसलमानां दे बारे जिक्र फिक्र ईमान तकवे वाली जिंदगी बसर कर लेकिन अफसोस कि आज दा मुसलमान अपनी मौत की कड़ी तो गाफल हो गया शैतान दाल आ गया और अल्लाह माफ करे जिहो जिहां मौतां हो रही ने वो तुहाडे सामने ने जो कुछ लिखिया है विच नसीब साढ़े उहो ही तू लैना उहो ही मैं लैना मेरिया तेरिया आकड़ा किस कारे तू ही टह पैना तो मैं भी टह पैना सदा आया तो बुकला मार टुरना ना कुछ तू लैना ना कुछ मैं लैना जो गुजरेगी सो जान अपनी ते उहो ही तू सहना उहो ही मैं सहना मेरा तेरा फरूका बदिया की झगड़ा ना तू रहना जनाजा उठ जाना है इक्को यारी कल्ले रब वाली बाकी यारियां सब खवारियां ने जिन्हें रब दियां यारियां छड़ दितियां उन्हें जितियां बाजियां भी हारियां ने सुभान रब्बे का रब्बल इज्जत अम्मा यासिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन जड़ियां दो दुआवां मैं पहले बयान कीतियां ने मसला सुन लो रब्बे कद आतैतनी मिनल मुल्क वल्लमतनी मिन तावील अल अहादीस फातिर समावात वल अर्ज अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा तवफ्फनी मुस्लिम वल हिकनी बिसालिहन इनू क़याम दी हालत अंदर सूरह फातिहा तो बाद अगर अल्लाह तहज्जुद नसीब करे तो पढ़िया करो इशराक अल्लाह नसीब करे तो पढ़िया करो इस तरह रब्बाना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैताना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब ए भी क़याम दी हालत अंदर सौ सौ दफ़ा दो दो सौ दफ़ा पढ़िया करो और बाकी जड़ियाँ दुआवां ने सजदे अंदर सलाम फेरन तो पहले
बार बार इन्हों दोहराते रहो, बार बार इन्हों पढ़ते रहो। इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह दीनो दुनिया आखरत दे सब खजाने अता करके अल्लाह ताला खात्मा भी ईमान ते खैर ते फरमाणगे। चलते फिरते एक जड़ा वजीफा है, ये साइकिल चलाते मोटरसाइकिल चलाते बहुत ज़्यादा पढ़ो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह एदी बरकत दे नाल भी बंदे दा खात्मा ईमान ते फरमांदे ने। एक दफा जरा पढ़ के सुनाओ। हाँ, ये तौहीद दा सब नालों बड़ा बोल है। इंसान अपने आप नूं बिल्कुल खाली करके अल्लाह दे सामने आजज़ और बेबस कर देंदा है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, इनू भी बड़ी कसरत और मुहब्बत दे नाल पढ़ो। इंशाअल्लाह अल्लाह दीनों दुनिया आखरत दे सब खजाने अता फरमाणगे। एक मैं दुआ करना, सब मुहब्बत ना आमीन कहना। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिही अलल इस्लाम वमन तवफ्फैतहु मिन्ना फतवफ्फ